चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बढ़िया सी ट्रिक लेके आए हैं हम आपके लिए। कई बार कोना बनाने में हमें प्रॉब्लम होती है, उसके लिए हम एक बहुत अच्छी ट्रिक लेके आए हैं। ठीक है, आप इसे सबसे पहले जैसे हमने दिखाया है वैसे कटिंग करके इसे कंप्लीट करें और देखिए आगे साइड से आप फोल्ड करेंगे एकदम परफेक्ट कोना आएगा। तो जब भी कोना बनाएं तो वहाँ पे आप पहले कटिंग कर लें और एकदम छोटी सी पतली सी सुई की नोक से आप यहाँ करें, आपका बनकर रेडी हो जाएगा। है ना? अच्छा चलिए लाइक करिए। अभी रुकिए, अभी ट्रिक नंबर 19 बाकी है, इसी में है, एक साथ 2 वीडियो हैं। अब देखिए हमने एक पट्टी लेकर के इसे बनाया। कई बार हमें बनाने में यहाँ बहुत प्रॉब्लम होती है, जबकि हम हाथ की पट्टी जब हम कुर्ता बना रहे हैं या गले में कुछ बना रहे हैं तो वहाँ प्रॉब्लम होती है। उसके लिए बहुत अच्छी ट्रिक है, वैसे आप यूज़ करके देखें, आपको खुद ही आनंद आने वाला है। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।